यह लड़की पिकनिक मनाने जंगल में जाती है, लेकिन उसे पता नहीं था कि इस नदी में पिराना मछली भी रहती है। और जैसे ही उसने पानी में बियर डाली तो पानी में से जो बाहर निकला उसे देखकर किसी को यकीन नहीं हुआ। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। तो देखो, पानी के अंदर तो इसकी फ्रेंड्स थी जो बियर देखकर तुरंत बाहर निकल गयी।